दोस्तों, आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं ब्रो एक्स सिरप के बारे में। दोस्तों जानेंगे ब्रो एक्स सिरप का सॉल्ट, कंपोजिशन, यूज, डोज और इसका क्या क्या साइड इफ़ेक्ट हो सकता है। तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल अतुल फार्मा ऑफिशियल पर। दोस्तों, ब्रो एक्स सिरप की सॉल्ट के बारे में बात करें तो ब्रो एक्स सिरप में ब्रोमहेक्सिन ड्रग दिया गया है। दोस्तों, इसके कंपोजिशन की बात करें तो ब्रो एक्स सिरप के प्रत्येक 5 ml में 4 mg ब्रोमहेक्सिन ड्रग मिलाया गया है। दोस्तों, ब्रोमहेक्सिन सिरप की कुछ अन्य प्रमुख ब्रांड की बात करें तो जैसे ब्रोहेक्स, ब्रोमोमेड, ब्रोमीपेन, ब्रोमहेक्सिन, बूम के नाम से फार्मेसी स्टोर पर आसानी से मिल जाएगा। दोस्तों, आइए अब देखते हैं कि ब्रोमहेक्सिन सिरप का उपयोग कहाँ पर किया जाता है। दोस्तों, ब्रोमहेक्सिन सिरप का उपयोग चिपचिपे बलगम से जुड़े श्वसन मार्ग के विकारों के इलाज में उपयोग किया जाता है। दोस्तों, बलगम वाली खांसी में इस सिरप का उपयोग किया जाता है। दोस्तों, अगर सीने में जकड़न है तो इस सिरप का उपयोग वहां पर कर सकते हैं। दोस्तों, खांसी के कारण सांस लेने में दिक्कत होने पर ब्रो एक्स सिरप का उपयोग किया जा सकता है। दोस्तों, ब्रोमहेक्सिन सिरप की डोज यानी लेने की मात्रा की बात करें तो यह सिरप 6 साल से ऊपर वाले लोगों को 5 ml एक दिन में 2 बार लेना चाहिए। दोस्तों, इस सिरप को खाना खाने के बाद ही उपयोग करना चाहिए। दोस्तों, ध्यान रहे यह सिरप 6 साल से कम उम्र वाले बच्चे को नहीं देना चाहिए। दोस्तों, अब आइए देखते हैं कि ब्रोमहेक्सिन सिरप कैसे काम करता है। दोस्तों, ब्रोमहेक्सिन एक म्यूकोलाइटिक दवा है। यह नाक, श्वसन नली और फेफड़ों में बलगम यानी कफ को पतला और ढीला कर देता है। दोस्तों, जिसके कारण खांसी को बाहर निकलना आसान हो जाता है और यह दवा इस प्रकार काम करता है। दोस्तों, अब ब्रोमहेक्सिन सिरप की साइड इफ़ेक्ट की बात करें तो जैसे चक्कर आना, सिर दर्द होना, मतली होना, ऊपरी पेट में दर्द होना, उल्टी होना, दस्त होना, खुजली होना, पसीना आना, लाल धब्बे या उभार होना यानी ब्लिस्टर अपीयर होना। एक कुछ कॉमन साइड इफ़ेक्ट इस सिरप के हो सकते हैं। यदि ऐसे कोई लक्षण दिखाई दें तो तत्काल प्रभाव से अपने फार्मासिस्ट या डॉक्टर से संपर्क करें और इस सिरप का उपयोग करना बंद कर दें। दोस्तों, इस सिरप का उपयोग तभी करना चाहिए जब आपको यह सिरप प्रिस्क्राइब किया जाए। दोस्तों, आपको सेल्फ मेडिकेशन को अवॉइड करना चाहिए। तो दोस्तों, ये थी ब्रो एक्स सिरप की इन्फॉर्मेशन। इफ़ इन्फो आर गुड देन प्रेस लाइक एंड शेयर बटन एंड डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब दिस चैनल। कीप वॉचिंग, कीप सपोर्टिंग। थैंक्स फॉर वॉचिंग।